हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आई हूँ हिकअप पे और आज मैं खाऊंगी वेज टैरो नेस्ट। कौन फर्स्ट टाइम ट्राई करूंगी और देखते हैं कि ये खाने में कैसी लगती है। देखने में कुछ ये ऐसा है, बिल्कुल अपने नेम जैसा है, वेज टैरो नेस्ट। चलिए तो इसको ट्राई करते हैं। देख सकते हैं क्वांटिटी में भी कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया। गरम गरम है। अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना। मैं तो अपने आप को टॉर्चर करती रहती हूँ, बट अब मत करना प्लीज़। बात करते हैं डिश की। डिश बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, अमेजिंग है और इसका प्राइस भी 110 है। और ये पूरी आपकी मंचूरियन ग्रेवी है। मुझे नहीं पता नीचे के पार्ट को हम क्या बोलेंगे, लेकिन वो भी बहुत ज़्यादा टेस्टी है, बहुत क्रिस्पी है। मैं आपको दिखाती हूँ। इसकी लोकेशन मैं नीचे मेंशन कर दूँगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट शॉट में। बाय बाय।